धनबाद के लोग जहां एक ओर गर्मी से परेशान थे, अपने गला को तर करने के लिए लोग शरबत सत्तू पी रहे थे, वहीं आज झमाझम बारिश से लोगों को राहत मिली है। इस भीषण गर्मी से राहत पाने के लिए लोगों ने मानसून का इंतजार किया था और शायद इसकी एक झलक आज धनबाद में हल्की बारिश के साथ देखने को मिली। कुछ देर बारिश में लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत मिली। हालांकि इस गर्मी से निजात मिलने के लिए अभी और बारिश का होना जरूरी है, तभी लोगों को राहत मिल सकती है। दीपक के साथ संजना सिंह, कोयलांचल लाइव डेस्क।